Assalamu alaikum dear students, this is Sir Mohsin. I welcome you with another lecture. So dear students, today I am going to teach you from section grammar lesson number 2, relative pronoun. So let's get started. So dear students, first of all, you need to know that what is a relative pronoun. So in your book, as you can see in your book, there is a definition. A relative pronoun is one which introduces a subordinate clause. It relates the subordinate clause to the noun to which refers in the main clause. Or for your better understanding, I have written a very short definition as you can see on your screen. It is used to connect a clause or a phrase to a noun or pronoun. Means relative pronoun connects to a phrase or it connects to a noun or pronoun. So let's get started. First you need to know that what is a subordinate clause. So here the definition I have written. It is a clause that cannot stand alone as a complete sentence and that functions within the sentence as a noun or adjective or an adverb. Means subordinate clause which connects another sentence which depends on another sentence. Means which cannot stand alone. So subordinate clause we will discuss further in another lecture. First, so you need to focus on this relative pronoun. So there are relative pronouns who, whom, which, that, whose. So dear students, for a better understanding how to identify our relative pronoun. So as you can see on your screen, I have written to identify our relative pronoun. They are placed directly after a noun. Means ये हमेशा noun के फौरन बाद आते हैं. तो ये जो है रिलेटिव प्रोनाउन कहलाते हैं. सो एज यू कैन सी इन सम एग्जांपल्स, नंबर वन एग्जांपल ऑन योर स्क्रीन, नंबर वन ए, एवरीवन चीयर्ड द प्लेयर, ही स्कोर्ड 3 गोल्स. सो इन दिस सेंटेंस प्लेयर इज अ नाउन, इसमें प्लेयर जो है वो नाउन है. सेकंड ऑप्शन, सेकंड सेंटेंस देखिए, एवरीवन चीयर्ड द प्लेयर हु स्कोर्ड 3 गोल्स. सो हियर हु इज अ रिलेटिव प्रोनाउन. सो प्लेयर इज अ नाउन एंड आफ्टर प्लेयर व्हेन वी यूज हु, तो हु इज अ रिलेटिव प्रोनाउन. जैसा कि आपको बताया था मैंने कि रिलेटिव प्रोनाउन हमेशा नाउन के बाद आएगा. तो आप देख सकते हैं प्लेयर इज अ नाउन एंड हु इज अ रिलेटिव प्रोनाउन. सो प्रोनाउन ही एज द सब्जेक्ट ऑफ सबॉर्डिनेट क्लॉज, क्योंकि ये सब्जेक्ट के तौर पर काम कर रहा है. देखिए जैसे कि सेंटेंस नंबर वन ए, ही स्कोर्ड 3 गोल्स. तो ही इज द सब्जेक्ट, तो ही की जगह हमने यूज किया है हु. सो हु इज द रिलेटिव प्रोनाउन. सो अनदर सेंटेंस नंबर 2, दिस इज द स्टूडेंट, आई मेट हिम यस्टरडे. So in this sentence, student is a noun. Second sentence, to be, this is the student whom I met yesterday. So whom substitutes for the personal pronoun him as the object of subordinate clause. So आप देख सकते हैं सेंटेंस में यहाँ पर ऑब्जेक्ट दिया गया है. सेंटेंस नंबर 2A, आई मेट हिम यस्टरडे. सो हिम यहाँ पर क्या है, ऑब्जेक्ट है. जब हमने हिम का जब हम ऑब्जेक्ट रिलेटिव प्रोनाउन लगाएंगे तो वहाँ पर क्या हमने लगाया है, whom. This is the student whom I met yesterday. Okay, now let's see another sentence. Sentence number 3A, I have a friend, his cat is annoying. So in this sentence, friend is a noun. So third B, I have a friend whose cat is annoying. So here whose substitutes for the possession, means possessive adjective. यहाँ पर whose जो है वो possessive adjective को जाहिर कर रहा है. तो हमने possessive adjective जहाँ कौन सा sentence है, 3A में देखें possessive adjective है his. तो his की जगह हमने क्या यूज़ किया, whose. I have a friend whose cat is annoying. So they are relative pronoun, who, whom, whose. Okay, so let's go to the further examples. So dear students, in these examples, as you can see, sentence number 4A, we saw a drama, it was amusing. So in this sentence, drama is a noun. So drama jo hai wo is sentence mein noun hai. So we have to use relative pronoun. So sentence number 4B, वी सो आर ड्रामा विच वॉज अम्यूजिंग. तो इट की जगह हमने क्या यूज़ किया है, विच. तो विच सब्सटीट्यूट फॉर द पर्सनल प्रोनाउन इट एज द सब्जेक्ट ऑफ द सबॉर्डिनेट क्लॉज. सो सेंटेंस नंबर 5A, ही लाइक्स द बुक, वी गेव इट टू हिम. सो इन दिस सेंटेंस बुक इज अ नाउन. तो जब हम प्रोनाउन यूज करेंगे रिलेटिव प्रोनाउन, तो बुक का प्रोनाउन क्या हो जाएगा, विच. एज यू कैन सी सेंटेंस नंबर 5, ही लाइक्स द बुक विच वी गेव टू हिम. सो विच सब्सटीट्यूट फॉर द पर्सनल प्रोनाउन इट एज द ऑब्जेक्ट ऑफ द सबॉर्डिनेट क्लॉज. सो इट की जगह हम एज अ सब्जेक्ट भी आ सकता है, एज अ ऑब्जेक्ट भी आ सकता है. तो विच को हम दोनों जगह यूज कर सकते हैं.
तो इट की जगह देखें यहाँ पर विच आ गया है. ओके नाउ लेट्स सी द नोट. द रिलेटिव प्रोनाउन हु होम एंड हुज रेफर टू पर्सन्स. जैसे कि आपकी बुक में ही बताया गया है कि ये जो रिलेटिव प्रोनाउन है हु होम एंड हुज वो रेफर करते हैं पर्सन, यानी हम इसका इस्तेमाल करते हैं पर्सन्स के साथ. देन विच इज यूज फॉर थिंग्स एंड फॉर पर्सन्स कंसिडर्ड एज अ ग्रुप. जबकि विच जो इस्तेमाल किया जाता है दोनों के लिए, या तो पर्सन के लिए भी और चीज़ों के लिए भी. इट कैन बी यूज फॉर बोथ एंड डेट मे बी यूज टू रेफर टू ईदर पर्सन और थिंग. इसी तरह डेट का इस्तेमाल है, डेट का इस्तेमाल पर्सन के साथ भी होता है और थिंग्स के साथ भी हो सकता है. डेट इज़ मोर ओपन यूज आफ्टर सुपरलेटिव एंड आफ्टर सुपरलेटिव के बाद जो है डेट का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है. और मजीद इन अल्फाजों के साथ डेट का इस्तेमाल होता है ऑल मच लिटल एवरीथिंग एंड नन ऑल डेट यू हैव सेड हैज बीन नोटेड. सो देयर इज एग्जांपल ऑल डेट यू हैव सेड हैज बीन नोटेड. तो ऑल के बाद हमने क्या यूज किया, रिलेटिव प्रोनाउन डेट. सो रिलेटिव प्रोनाउन इन अल्फाज के साथ भी आ सकता है और सुपरलेटिव के साथ भी आ सकता है. ओके नाउ लेट्स गो टू फर्दर. ओके डियर स्टूडेंट्स लेट्स गो टू द रिवीजन. एज यू कैन सी रिलेटिव प्रोनाउन हु होम हुज बीच डैट दे आर यूज टू कनेक्ट अ क्लोज और फ्रेज टू अ नाउन और अ प्रोनाउन. मीन्स दे कनेक्ट अनदर क्लोज और अनदर सेंटेंस. और एज यू कैन सी यूज आफ्टर अ नाउन मीन्स दे आर यूज आफ्टर अ नाउन एज आई हैव ऑलरेडी गिवन यू सम एग्जाम्पल. नाउ लेट्स गो टू द होम असाइनमेंट. So dear students, after listening and watching again and again, you have to solve the exercises. This is your home assignment. Solve the exercise 1, 2 and 3, page number 122. Okay dear students, inshallah, see you with another lecture. Till then, Allah Hafiz, take care, stay at home and stay safe. Thank you.